गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम बात करेंगे खर्राटों की, स्नोरिंग की। ये खर्राटे क्यों आते हैं और इसे कुछ ट्रिक्स से आप कैसे स्टॉप कर सकते हैं, घरेलू इलाज और कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में आज हम बात करेंगे। ये खर्राटों की प्रॉब्लम लेकर काफी सारे पेशेंट आते हैं। इससे पेशेंट तो परेशान होता ही है, लेकिन उसका जो पार्टनर होता है या कोई फैमिली मेंबर इस आवाज से बहुत परेशान होता है, क्योंकि पेशेंट से ज्यादा नींद डिस्टर्ब होती है फैमिली मेंबर्स की। इसीलिए इसे ट्रीट करना बहुत जरूरी है। काफी लोग कहते हैं ये तो नॉर्मल प्रॉब्लम है, कॉमन प्रॉब्लम है, छोड़ देते हैं, इसका ट्रीटमेंट नहीं करते हैं, लेकिन ये गलत है। ये एक बीमारी ही है। इसके वजह से काफी सारे रिस्क फैक्टर हैं जो आपको उससे गुजरना पड़ सकता है। इसीलिए खर्राटों का ट्रीटमेंट करना बहुत जरूरी है। पहले हम देखते हैं खर्राटे क्यों आते हैं, क्या ऐसा प्रोसेस होता है, चेंजेस होते हैं आपके सोने के टाइम जिसकी वजह से ये स्टार्ट हो जाते हैं। जब आप सोते हैं तो आपका जो थ्रोट मसल है या अपर पैलेट बोल सकते हैं, वो रिलैक्स हो जाता है। और जब वो रिलैक्स होता है तो सांस की नली जो उसके नीचे प्रेजेंट होती है, जहां से आप सांस लेते हैं, वो उसके ऊपर गिर जाता है रिलैक्स होकर। जब वो गिरता है तो उसके वजह से आपकी जो सांस का पैसेज है वो छोटा हो जाता है और आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम होने लगती है, सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। उसके वजह से जब हवा एंटर करती है पैसेज में जो छोटा हो चुका है, वहां एक वाइब्रेशन क्रिएट करती है। वाइब्रेशन क्रिएट होता है वही आपको खर्राटे के तौर पर सुनाई देता है, जो आपको डिस्टर्ब करता है और आपके फैमिली मेंबर्स को। अक्सर हम देखते हैं कि ये खर्राटे हम बच्चों में नहीं देखते, बड़ों में देखते हैं, ओल्ड एज में देखते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी मसल लूज हो जाती है। जब मसल लूज हो जाती है तो वो सोते हैं, यही प्रोसेस होता है और खर्राटे स्टार्ट हो जाते हैं। चलिए अब देखते हैं कुछ ऐसी ट्रिक्स जिससे आप चेंज करके इन खर्राटों को कुछ हद तक रोक सकते हैं और ठीक कर सकते हैं। सबसे पहली चीज है कि आप सीधा ना लेटें, पीठ के बल ना लेटें। स्लीप ऑन योर वन साइड, एक साइड करवट होकर एक साइड टर्न होकर लेटें। क्यों ऐसा? जब आप सीधा लेटते हैं तो आपका जो थ्रोट मसल है वो आपके ट्रैकिया या सांस लेने के जगह पे गिर जाता है। उसके वजह से ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है और आप सांस लेने में आपको डिफिकल्टी होती है। इसके वजह से स्नोरिंग स्टार्ट हो जाती है, खर्राटे स्टार्ट हो जाते हैं। इसीलिए आप कभी भी सोएं तो एक करवट सोएं। नेक्स्ट है, आपको स्मोकिंग स्टॉप करनी चाहिए। अगर आप स्मोक करते हैं तो ऑलरेडी आपके पैसेज में कंजेशन होता है और उसके वजह से आप नाक से सांस ना लेकर आप स्टार्ट कर देते हैं मुंह से सांस लेना। और जब आप मुंह से सांस लेते हैं, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है कंजेशन के वजह से, उसके वजह से आपके खर्राटे शुरू हो जाते हैं। नेक्स्ट है एलिवेटेड पिलो। एलिवेटेड पिलो का मतलब होता है ऊंची तकिया आपको लेना है। अगर जिसे भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम है उसे अपनी तकिया चेंज करके ऊंची करना है, क्योंकि जब आप नीची तकिया पे सोते हैं आपकी गर्दन स्ट्रेट होती है और सांस लेने में आपको तकलीफ होती है, आपके पैसेज पतला हो जाता है, इसीलिए आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है और स्नोरिंग स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट है ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर। आपको बहुत ज्यादा पानी पीना है। ऐसा पता है कि सिक्रीशन होता है अपने नाक और सॉफ्ट पैलेट में। अगर आप पानी नहीं पीते वो वहीं रह जाता है, चिपक जाता है और उस जगह को स्टिकियर कर देता है, चिपचिपापन बन जाता है वहां। उसके वजह से स्नोरिंग स्टार्ट हो जाती है रात में। इसलिए जब भी आप सोने जाएं उसके पहले या पूरे दिन में ज्यादा से ज्यादा पानी पिए। 8 गिलास पानी आपको पीना ही है। नेक्स्ट है, अगर आप ओबेस हैं, आपका वजन ज्यादा है, तो आपको खर्राटे की प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि आपकी गर्दन के एरिया पे ज्यादा फैट रहेगा, जिसके वजह से जब आप सोएंगे तो एयरवे में प्रॉब्लम होती है, सांस लेने में आपको तकलीफ होगी और स्नोरिंग होगी। इसीलिए हेल्दियर डाइट चूज करें। आप फास्ट फूड ना खाएं और हेल्दी चीजें खाएं, सब्जी, फ्रूट्स, ये सब आप स्टार्ट करें और वेट लूज करें। वेट लूज करना, प्रॉपर मेंटेन रखना इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर गुड हेल्थ। नेक्स्ट, स्नोरिंग के वजह से काफी सारे रिस्क फैक्टर हैं। सबसे पहले है स्लीप एपनिया। अगर आप स्नोरिंग को ध्यान नहीं देंगे और ये क्रॉनिक में चेंज हो जाती है तो आपको स्लीप एपनिया से गुजरना पड़ सकता है, ब्लड प्रेशर से, हार्ट की कई बीमारी, एंजाइटी। जब आप दूसरे दिन उठेंगे तो हेडेक रहेगा, वीकनेस रहेगी, आप किसी चीज पे कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे। ये सारी चीजों से भी आपको गुजरना पड़ सकता है। चलिए अब देखते हैं कुछ ऐसी चीजें जो आपको खर्राटे से बचाएंगी और आपके घर में ही प्रेजेंट है, इजीली मिल जाएगा। सबसे पहले है ऑलिव ऑयल, जैतून का तेल।
जैतून के तेल में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है, तो इसीलिए जब आपको स्नोरिंग की प्रॉब्लम हो या आपके पार्टनर को, तो रात में सोने से पहले 2-2 बूंद आप अपने नॉस्ट्रिल्स में, मतलब आप अपने नाक में डाल लें, आधे घंटे पहले डाल लें सोने से पहले। इससे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। नेक्स्ट है हनी। हनी में एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी माइक्रोबियल दोनों प्रॉपर्टी है, इसीलिए जब भी आपको खर्राटे की प्रॉब्लम है, ये आपको हेल्प करेगा आपके कंजेशन को कम करने में, जिसके वजह से आपके खर्राटे रुकेंगे और बहुत अच्छा इससे आपको रिजल्ट मिलेगा। इसके बाद है देसी घी। अगर खर्राटे की प्रॉब्लम है, आप रात में दोनों नाक में, दोनों साइड में देसी घी गरम कर लें और उंगली से वहां पे डाल लें सोने से आधा घंटा पहले। इससे भी बहुत अच्छा इफेक्ट आपको मिलेगा। नेक्स्ट, विटामिन सी। विटामिन सी बहुत अच्छा है आपके साइनस को क्लियर करने में। अगर आपको साइनस में प्रॉब्लम है या साइनसाइटिस है, इन्फ्लेमेशन है, तो आप विटामिन सी ज्यादा से ज्यादा यूज करें। आप ऑरेंज जूस पी सकते हैं विटामिन सी में। ऑरेंज जूस के साथ आप ब्रोकली खा सकते हैं, पाइनएप्पल ले सकते हैं, और पपाया। पपाया कंटेन्स लॉट ऑफ विटामिन सी, इसीलिए आपको उसको लेना चाहिए। नेक्स्ट है गार्लिक। गार्लिक में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है, इसीलिए आपको उसका इंटेक करना चाहिए। उसके वजह से आपको स्नोरिंग में हेल्प मिलेगी। रोज सुबह उठें, गार्लिक को आप गरम कर लें 4-5 कलियां और खा लें। नेक्स्ट है टर्मरिक, जिसे हम कहते हैं हल्दी। कोई सी भी हल्दी आप दूध में मिक्स करके रात में सोने से पहले पी लें। इससे आपके चेस्ट का कंजेशन, थ्रोट का कंजेशन कम होगा और आपके खर्राटे बंद हो जाएंगे, सांस लेने में आपको तकलीफ नहीं होगी। इसके बाद है पेपरमिंट, जिसे हम पुदीना भी कहते हैं। रात में पुदीने को पानी आप लें, ये कंजेशन आपका कम करता है और आपको सांस लेने में आराम देता है। ये सारी घरेलू चीजें हैं जिसे आप यूज करके खर्राटे बंद कर सकते हैं। इसके इफेक्ट आपको ज्यादा से ज्यादा 10-12 दिन में दिख जाएंगे। इसे यूज करना स्टार्ट करें। इसके साथ साथ कुछ ऐसे मेडिसिन हैं, होम्योपैथिक मेडिसिन, जिससे और भी अच्छे आपको हेल्प मिल जाएगी। जैसे कि अगर आपको खर्राटे की प्रॉब्लम है, तो स्नोरेड ड्रॉप यूज करें। ये एलेंस का आता है, इसमें बहुत सारे मेडिसिन के कॉम्बिनेशन है। इसको आप रात में सोने से पहले 30 मिनट पहले आधे कप पानी में 30 ड्रॉप डालना है और पी लेना है रोज रात में सोने से पहले। इसके बाद है एक मेडिसिन जो आप यूज कर सकते हैं, वो है ओपियम 200। ओपियम 200 के 2-2 बूंद रात में डायरेक्ट ऑन योर टंग, डायरेक्ट जबान पर डालना है 30 मिनट पहले सोने से। इससे भी आपको बहुत अच्छा हेल्प मिलेगा। अगर फिर भी आपकी स्नोरिंग ठीक नहीं हो रही है, डाइट चेंज करने के बाद भी, वेट लॉस करने के बाद भी, तो प्लीज कंसल्ट करिए डॉक्टर से। सेल्फ मेडिकेशन आपको नहीं करना है। कोई भी डिजीज के लिए आपको सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना है। अगर ये इंफॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज शेयर विथ एवरीवन। सबको ये शेयर करें। हेल्दी रहें, हेल्दी खाएं, एज योर हेल्थ इज आवर प्रायोरिटी। थैंक यू।